पनौती मददगार। हेलो काका जी, 1 महीना हो गया अपन ने धान काटे, तो पैसे दे देते हो बड़ा अच्छा हो जाता जी। ठीक है ना, शाम को घर आके ले लेना। ठीक है काका जी, आता हूँ फिर शाम में। चल पैसे का तो जुगाड़ हो गया, एक काम करो हेल्पर को लगाता हूँ फोन। हेलो हर्ष, पैसे का जुगाड़ हो गया, मिल शाम में, थकान दूर करते अपनी। ठीक है ना भाऊ। दो काका जी पैसे। हेलो हेल्पर, अपना 2000 का जुगाड़ हो गया। अगर भाऊ अपना ट्रैक्टर नदी में फंस गया, दूसरा ट्रैक्टर बुलाना पड़ेगा, 2000 रुपये लगेंगे। साला जब से इस पनौती को काम पे रखा हो तब से 1 रुपया जमा नहीं हो रहा है मेरे पास। इसको निकाल